पटना के चिड़ियाघर में आना तो सबसे ज़्यादा ध्यान अपने बटुए और मोबाइल पे रखना, क्योंकि यहाँ पे जानवर से ज़्यादा चोर भरे पड़े हैं। हर जगह लिखा हुआ है मेरा तो फ़ोन बच गया, लेकिन अगर आप चिड़ियाघर आते हैं तो सबसे ज़्यादा ध्यान रखिएगा अपने बटुए पर, क्योंकि भाई जानवर तो देखते रहोगे, बटुआ नहीं देख पाओगे, हर तरफ चोर है।